बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ डॉक्टर आमिर महमूद और हमारा आज का मौजू है एलर्जी से नज़ला ज़ुकाम और छींकें। नया या पुराना नज़ला ज़ुकाम, नाक और आँखों से मुसलसल पानी बहना, मौसम बहार से एलर्जी, खुशबूदार अशिया और बदबूदार अशिया से एलर्जी, धुएँ और गर्दो ग़बार से एलर्जी, परिंदों के परों या जानवरों के बालों से एलर्जी, सर्द मौसम या हवा से या ठंडे पानी से एलर्जी, साइनोसाइटिस, मसलसल छींकें आना, गले में रेशा गिरना या गले की खराश। इन तमाम अलामात के लिए 1 माह की मेडिसिन का कोर्स मुकम्मल करें और एलर्जी से निजात पाएँ। एबटाबाद और हज़ारा डिवीज़न के मरीज़ जो हैं वो क्लिनिक के औकात में रब्ता कर सकते हैं और दूर दराज के मरीज़ मोबाइल नंबर पर रब्ता करके घर बैठे अद्वियात मंगा सकते हैं। जज़ाकुमुल्लाह खैर व अहसन जज़ा।